कल शाम राधु की तबीयत खराब हो गई थी। फिर इसे जल्दी कार में बिठाकर पास की सिटी में डॉक्टर के पास लेकर गए। तो कार में इसे दिक्कत होने लगी। इसे बार बार खांसी आती है। तो हम डॉक्टर के पास पहुंच जाते हैं। यहाँ बिल्कुल भीड़ नहीं होती। फिर डॉक्टर राधु का बुखार चेक करते हैं तो इसको 102 बुखार आता है। तो डॉक्टर बताते हैं कि इसे वोपिंग कफ की दिक्कत हो रही है। वोपिंग कफ की वजह से डॉग्स की लंग्स में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, इसलिए डॉग्स कफिंग करने लगते हैं। और ऐसा होता है कि डॉग्स को बार बार खांसी आती है। फिर राधु की टुई पे इंजेक्शन भी लगता है। फिर वहाँ से हम घर को आते हैं। 100 जन्म भी देखती मैं तेरा रास्ता। घर आते हुए बहुत लेट हो जाते हैं। घर आते ही राधु की सेना आंटी से खेलने के लिए आती है।